अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट अली अहमद और आप देख रहे हैं इंफॉर्मेटिव लैब। आज हम रिव्यू लेकर आए हैं इलेक्ट्रोलैक्स माइक्रोवेव ओवन का, या आप इसे कह सकते हैं मैनुअल, कि कैसे आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। फ़र्स्ट ऑफ ऑल आ जाता है मेन्यू एक्शन स्क्रीन। ठीक हो गया, ये आपकी मेन्यू एक्शन स्क्रीन होती है। सबसे पहला बटन होता है पावर लेवल का। ये पावर लेवल को आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये माइक्रोवेव कुकिंग पावर लेवल सेट हो जाएगा, जिसकी वजह से आप कोई भी चीज़ इसमें रखेंगे कुकिंग करने के लिए तो ये पावर लेवल एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद दूसरा आ जाता है क्लॉक। ये क्लॉक होता है 12 घंटे या 24 घंटे कि आपका ओवन अगर चलना है 12 घंटे चलता रहे या 24 घंटे चलता रहे। बाज़ लोगों के घर ये चलता ही रहता है, इस वजह से इसका क्लॉक होता है। फिर आता है तीसरा वेट एडजस्ट। आपने कोई पिज़्ज़ा बनाना है या कोई केक वगैरह बनाना है तो आपने उसकी डो तैयार करके उसको इसके अंदर आपने रख देना है, जिसकी वजह से ये वेट एडजस्ट का बटन प्रेस करने के बाद और ये अपना वेट एडजस्ट कर लेगा ऑटो, और उसके हिसाब से आपको ये स्क्रीन पर डिस्प्ले देगा ताकि इतने मिनट चलाना है, जिसकी वजह से ये आपका केक बन सकता है या पिज़्ज़ा वगैरह तैयार हो सकता है। दूसरा आ जाता है ग्रिल। ग्रिल में आपने मछली या कुछ हॉट विंग्स या ऐसी कुछ टाइप की चीज़ें आपने बनानी हो तो आपने इसको बटन को प्रेस करना है और इसके अंदर आपने अपना ग्रिल और साथ वो रख देना है। ग्रिल इस तरह की होगी इसके अंदर, ये देखें, ये ग्रिल होगी और इसके ये स्टैंड्स होते हैं, ये देख सकते हैं आप। ये इसको अंदर रखेंगे और इसके ऊपर अपनी फ़िश रख दें या हॉट विंग्स वगैरह रख दें और फिर आप इसको स्टार्ट वाले बटन से स्टार्ट कर दें तो ये चल पड़ेगा। उसके बाद आ जाता है कॉम्बिनेशन। ये आ जाता है कॉम्बिनेशन का बटन। इस कॉम्बिनेशन बटन से आप क्या कर सकते हैं, आप अगर ग्रिल चलाई हुई है, पहले से ग्रिल कर रहे हैं तो साथ आप उसको माइक्रोवेव करना चाहते हैं तो उसी के साथ आप कॉम्बिनेशन का बटन प्रेस करेंगे और फिर आप उसको माइक्रोवेव का पावर लेवल सेट करके उसको स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद आ जाता है प्रीसेट का बटन। ये जो प्रीसेट का बटन इस्तेमाल किया जाता है, ये इस्तेमाल किया जाता है जो आपने पहले से कोई मेन्यू सेलेक्ट किया हो, ग्रिल सेट किया हो, कॉम्बिनेशन किया हो या वेट एडजस्ट किया हो, तो आप प्रीसेट को करेंगे तो ये आपकी जो टाइमिंग और सब कुछ होगा वो रीसेट हो जाएगा, जिसे मोबाइल्स कंप्यूटर वगैरह में रीसेट का ऑप्शन कहते हैं। उसके बाद आ जाता है स्टार्ट क्विक। आपने कोई भी चीज़ यहाँ से सिलेक्ट करनी है, वेट एडजस्ट करना है, ग्रिल करना है, क्लॉक करना है, तो आप इसको स्टार्ट को बटन को प्रेस करेंगे तो ये अब बटन स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद आ जाता है एक स्टॉप और कैंसिल। स्टॉप और कैंसिल का आप मेन्यू जानते ही हैं कि ये बटन किस लिए काम आता है, स्टॉप करने के लिए और स्टार्ट करने के लिए। उसके बाद आ जाता है ये रेगुलेटर, जिसको आप मेन्यू टाइम डायल के कहा जाता है। अब आप ये देखें, इसको हम जैसे ही बढ़ाएंगे आप ऊपर टाइम देख सकते हैं, जैसे आप इसको मूव करेंगे सेकंड्स इसके बढ़ते जा रहे हैं। 1 मिनट ये जाता है कम से कम 90 मिनट तक चला जाता है। आपने अगर कोई कुकिंग बेकिंग वगैरह कुछ ऐसी करनी होती है, अव्वल तो करते नहीं, लेकिन इसके टाइमिंग 95 मिनट होती है, तो यहाँ तक जाता है। आप इसको जैसे ही क्लिक करेंगे देख सकते हैं आप, और अभी इधर भी देख रहे हैं लाइट नहीं जली है। अभी हम इसको जैसे ही स्टार्ट करेंगे, ये देखें, आपको नज़र आ रही है शायद वीडियो में, लाइट ये चल पड़ा है और इसकी टाइमिंग स्टार्ट हो चुकी है। अब हम इसको स्टॉप या बटन से कैंसिल कर सकते हैं। ये देखें, टाइमिंग भी इसकी एडजस्ट दोबारा कर सकते हैं और इसको स्टॉप वगैरह बटन से आप इसको प्रेस कर सकते हैं। जैसे आप इसको बटन को प्रेस स्टॉप करेंगे ये रुक जाएगा, देख रहे हैं। अब इसको दोबारा ये ऑटो स्टार्ट भी हो जाएगा। यहाँ से दोबारा से आप इसकी टाइमिंग को सेट करके आप इसको चला सकते हैं स्टार्ट या स्टॉप वाले बटन से। अभी ये ऑटो स्टार्ट भी हो जाता है। उसके बाद अब इसके अंदर आप कर क्या क्या सकते हैं, इसके नीचे दिए गए हैं, ये देखें कुकिंग मेन्यू, कि आप इसमें क्या क्या कर सकते हैं। ये देखें कुकिंग मेन्यू लिखा गया। पहला तो है मिल्क और कॉफ़ी, दूसरे नंबर पे राइस है, आप इसमें बना भी सकते हैं और इसको गर्म भी कर सकते हैं। स्पेक्टीज़ हैं, पोटैटोज़ हैं, ऑटो रीहीट कर सकते हैं, फ़िश को बना सकते हैं, चिकन बना सकते हैं, बीफ या मटन बना सकते हैं, और स्क्वेड मीट होता है, और दूसरा ऑटो डीफ्रोस्ट होता है। ये तमाम इसमें आप इसको कुक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था रिव्यू इलेक्ट्रोलैक्स कंपनी का। अगर आपको रिव्यू अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। इसका मॉडल है SEM32H2SG। थैंक यू। अल्लाह।